ये एयरबस कंपनी का अनमैन्ड हेलीकॉप्टर VSR 700 है। इसका यूज़ किया जाता है मुश्किल इलाकों में निगरानी के लिए, क्योंकि इसमें बहुत सारा हाई टेक राडार और इंफ्रारेड इक्विपमेंट लगा हुए हैं। इसको पावर मिलता है एक डीजल इंजन से और ये अपना फुल लोड कैपेसिटी के साथ 8 घंटे तक हवा में उड़ सकता है। VSR 700 का मैक्सिमम स्पीड है 180 किलोमीटर पर आवर। इसे नॉर्मली पायलट रिमोट से ऑपरेट करता है, मगर ज़रूरत पड़ने पे ये ऑटोनोमसली लैंडिंग एंड टेक ऑफ भी कर सकता है। इसका ट्रायल फ्रेंच नेवी के साथ किया जा रहा है। अगर ये हेलीकॉप्टर इंडियन नेवी के पास हो तो सोचो हमारा नेवी और कितना स्ट्रांग हो जाएगा। तो कमेंट में दोस्तों बताइएगा, ये हेलीकॉप्टर इंडियन नेवी के पास होना चाहिए कि नहीं।